3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। फिर इधर आगे की तरफ से भी मैं एस के पाठक, सीनियर न्यूरोथेरेपिस्ट, पिछले 20 वर्ष से न्यूरोथेरेपी के माध्यम से लोगों की सेवा कर रहा हूं। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं जिनको भी टिनाइटस की समस्या है तो उसके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट्स किस तरह करेंगे और क्या तरीका है टिनाइटस को ठीक करने का। क्योंकि हमने ज्यादातर पेशेंट्स को ठीक किया है टिनाइटस के लिए जिनको भी कान से आवाज आती है, घंटी की आवाज आती है, सीटी की आवाज आती है। बहुत सारे पेशेंट हमारे पास आए और बहुत सारे लोग यहाँ ठीक होके गए। तो देखेंगे किस तरह करना है। सबसे पहले तो टिनाइटस में हमें क्या है कि डिप्रेशन के लिए एक ट्रीटमेंट देते हैं हम। इसमें 8 मेडुला, ये कान के लिए ये मेडुला ट्रीटमेंट्स है वो देना है। इधर पहले 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 बार ये कान के पीछे यहां से नर्व आती है। यहां 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 बार। और ये ट्रीटमेंट हमें 3 बार करना है 1-1 मिनट के गैप के बाद। और उसके बाद कान के दोनों साइड ऐसे टेल्कम पाउडर लगाएं। ये पाउडर हम इसलिए लगाते हैं कि आपकी स्किन को कोई दिक्कत ना हो। और यहां इस तरह से ऐसे रबिंग करनी है। ये टिनाइटस के लिए जादुई ट्रीटमेंट्स है। फिर इधर आगे की तरफ से भी गर्दन सीधी रखें। यहां इस तरह और उसके बाद इधर से उसके बाद ये कान के चारों साइड हमें ऐसे रबिंग करनी है 20-20 बार। और 20 बार ऐसे और 20 बार ऐसे। बीस बार ऊपर की तरफ से। उसके बाद ऐसे जिस कान में दिक्कत है उस कान में ऐसे कान के चारों साइड 3 उंगलियों की सहायता से इस तरह हमें क्लॉकवाइज करना है। और हल्का सा ऐसे कान को खींचना है हमें चारों साइड, या फिर अंगूठे की मदद से ऐसे हमें चारों साइड खोलना है। और हल्का सा ऐसे वैक्यूम बनाएं, छोड़ दें, वैक्यूम बनाएं, छोड़ दें। और रिलैक्स करें। ये टिनाइटस की समस्या के लिए बेस्ट ट्रीटमेंट्स है। आप इसे लगातार कुछ दिन करके देखें। अगर आपसे नहीं होता तो आप हमारे सेंटर पे आ सकते हैं। टिनाइटस की किसी भी प्रकार की समस्या के लिए आप हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरूर कर लें। वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सब लोग इस ट्रीटमेंट का फायदा ले सकें। धन्यवाद।